कितना चढ़ाई दिख रहा है ना ऐसे। देखो चढ़ाई। तो गाइस मुझे लगता है कि ये जगह सही है, परफेक्ट, ठीक है। हाँ। तो आप इधर आ जाओ पहले मेरे पास, अब मेरे पीछे जाओ। तो गाइस ये देखो, यहाँ पे पहाड़ ऊंची है, हाँ, ऊंची ऐसे पहाड़। ऊंची जा रही है, और पानी भी कहाँ जा रहा है? ऊपर जा रहा है। नहीं, पानी इधर बहेगा ना, ढाल है तो। हाँ लेकिन यार। यहाँ पे मैजिक मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखना। मैं आ जाती हूँ यहाँ, रखो। एक मिनट रुक जाना। ये तो इधर बहेगा ना, इधर मेरे पानी ढाल की तरफ जाना चाहिए। हाँ। लेकिन ये है उल्टा पानी। पानी किधर जा रहा है? यार कैसे चढ़ाई की तरफ कैसे जा रहा है देखते हैं अब चढ़ाई पे चढ़ता है कि नहीं, ठीक है। आ जाओ। तो गाइज ये है छत्तीसगढ़ का शिमला, मेन पार्ट का एक इलाका है, उल्टा पानी। यहाँ पे पानी की धारा जो होती है उल्टा बहता है, मतलब चढ़ाई की तरफ। चढ़ाई की तरफ। देखो या हो पहाड़ सकता ऊपर है है। कि इल्यूजन हो। नहीं, इल्यूजन तो नहीं है, क्योंकि आप खुद देखो ढाल, देखो नीचे ढाल कितना है उधर। हाँ हाँ, ढाल तो वहां है ही। वहां खेत में। ये देखो मेरा पत्तल कहाँ तक आ गया। तो ये ढाल से चढ़ रहा है चढ़ाई की तरफ, तो इसीलिए इसका जगह का नाम रखा गया है उल्टा पानी। उल्टा पानी। तो ये देखो यहाँ तक पहुंच गया। पहाड़ देखो कितना ऊंचा है। हाँ यार, ये तो ऊंचा है। आप बैठ के पॉइंट ऑफ 5x करो तो दिखेगा पूरा। ये देखो। दिख रहा है? हाँ, ऊंचे पे जा रहा है। ऊंचे पे जा रहा है। तो ये है जादू हमारे पृथ्वी का, हमारे नेचर का, है ना। हाँ। चलो